अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबके? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ सारे भाई बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और सबके शौक़ बड़े बेहतरीन चल रहे होंगे। मेरी दुआएं आप सब लोगों के साथ हैं। अल्लाह ताला हर किसी के शौक़ में, काम में बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला हर किसी को अच्छी ब्रीड से नवाजे। ये मेरी एवरी का नाम है AM127 बर्ड्स एवरी। और आज मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से 25 अगस्त 2022 को मैंने बॉक्स लगा दिए हैं। 2023 के सीज़न 22 और 23 के सीज़न को स्टार्ट किया है अल्हम्दुलिल्लाह। आप भाई सब मेरे लिए दुआ करें, मैं सब के लिए दुआ करता हूँ। अल्लाह ताला हम सबको अच्छी ब्रीड से नवाजे। अल्लाह ताला हम सब पे सब शौकीन जितने भी हैं सबके जो है वो अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला हर किसी के जो है वो काम में जो है बरकत अता फरमाए। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने पेरेंट्स से बॉक्स लगवाने की शुरुआत की है, उनसे स्टार्ट करवाया है। अपनी वालदा से, अपने पापा से और अपने ब्रदर से, मैंने अपने बेटे से माशाल्लाह इन सबसे मैंने बॉक्स लगवाए हैं और स्टार्ट किया। और अल्लाह ताला उनकी दुआओं के सबके हम सबको एक अच्छी ब्रीड अता करता है। और मेरी आप लोगों को भी ये सजेशन है कि किसी बड़े से अपने घर में, पेरेंट्स से या किसी से भी जो आपके घर में बड़ा है सबसे, उससे बॉक्स लगवा के पता करें। अल्लाह ताला दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अच्छी ब्रीड से नवा दें। शुक्रिया। करना ये तो दुआ कर लो, दुआ कर लो, दुआ कर लो।
चलो जी फास्ट हो सारे Bye.